ठीक है। इसमें जो कुछ हो सकता है आई होप दिख रही होंगी, थोड़ी बहुत तो दिख ही रही है। तो ये जो फ्यूम्स हैं ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस है, ठीक है। और ये जो सॉल्ट है जो इसमें हम लोगों ने टेस्ट ट्यूब में लिया है, जिससे क्रैकिंग साउंड आया है, ये क्रैकिंग साउंड वाला जो कंपाउंड है, केमिकल है, इसको बोलते हैं लेड नाइट्रेट। लेड नाइट्रेट के अलावा किसी भी नाइट्रेट को आप हीट करोगे तो इट विल ऑलवेज प्रोड्यूस क्रैकिंग साउंड एंड ऑल्सो गिव्स आउट द रेडिश ब्राउन कलर गैस, एंड रेडिश ब्राउन कलर गैस इज एक्चुअली नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये छोटी सी एक्टिविटी जो है यहाँ पे परफॉर्म की है। आई वुड डेफिनेटली लाइक